भाई राम राम, नमस्कार सभी को। दोस्तों, अभी जैसा कि गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है, तो आप अपने आसपास में जहाँ भी हो सके पानी रखना ज़रूर शुरू करें, पक्षियों के लिए या पशुओं के लिए, जहाँ पे भी हो आपसे जितना हो सके, क्योंकि गर्मियाँ अभी शुरू हो चुकी हैं। तो हमने भी यहाँ पे अभी भरना स्टार्ट कर दिया। पहले हम एक ही टाइम भरते थे, अब गर्मियों का मौसम हो गया तो अब हम ये पानी का जो टब है ये अब हम सुबह शाम दोनों टाइम भरना शुरू कर चुके हैं।